أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من صفه شرف من الذاكرين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العرب والعجم جسمه المقدس وروحه المقدر من الهدى مصباح ظلم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم مولانا ابو القاسم محمد المعصومين المظلومين وشفيع المذنبين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما تشاءون الا ان يشاء الله صلوات حضرت مجھے لگتا ہے شاید اس مقام پہ پہلی مرتبہ مگر اس بستی میں دوسری بار آنے کا اتفاق میں کل برو شاید یہ مانتا ہوں کہ جب تک جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی تائید نہ ہو جائے تب تک کوئی خطیب ان کے بابا کے منبر سے نہ ان کے بابا کا تذکرہ کر سکتا ہے نہ شوہر کا اور نہ بچوں کا بڑی تعداد میں آپ یہاں موجود ہیں الحمدللہ میں دیکھ رہا ہوں جوانوں کی کافی تعداد ہے بہت سارے چہرے میرے جانے پہچانے بہت سارے لوگ ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں اسٹیج پر اور گراف کے حوالے سے اور مجھے لگتا ہے کہ دوسرے دو تین چینل میں کئی موبائل دیکھ رہا ہوں مجھے پتہ نہیں شاید لائیو کر رہے ہیں یا ریکارڈ کر رہے ہیں بٹ جنرلی ہم لائیو نہیں ہونے دیتے مگر یہ اس پروگرام کے لیے چونکہ اس پروگرام کا نام حسین ڈے ہے اور سچویشن کچھ ایسی ہے کہ اس جملے سے میں شروعات کرنا چاہوں گا کہ احسان اس پروردگار کا کہ جس نے ہمیں انسان بنایا جانور نہیں بنایا وہ چاہتا تو ہمیں جانور بنا سکتا تھا اور احسان اس پروردگار کا کہ اس نے ہمیں انسانوں میں مسلمان بنایا اور احسان اس پروردگار کا کہ اس نے ہمیں مسلمانوں میں مولائی بنایا معاویہ نہیں بنایا ایک ایک جملہ بہت کم لفظ آپ جانتے ہیں میں 45 منٹ پڑھتا ہوں اس سے زیادہ نہیں پڑھتا ہوں کوشش یہ رہے گی کہ میرے جوانوں میرے بچوں بہت کم لفظوں میں پورا موضوع اپنا مکمل کر دوں اور آپ ماشاءاللہ بہت دیر سے سن رہے ہیں اور احسان اس پروردگار کا کہ اس نے ہمیں ملک بھی دیا تو بھارت جیسا ہے نا خوبصورتی دکھاؤں آپ کو بھارت کی اس ملک کی خوبصورتی دیکھیے اب محسوس کیجیے گا دیکھیے اس ملک کی خوبصورتی دیکھیے کہ یہاں علی گڑھ میں رام نومی منائی جاتی ہے اور رام نگر میں حسین ڈے منایا محسوس کرتے رہیے محسوس کیجیے گا تو انشاءاللہ میں آپ کو کسی موضوع پر ساتھ لے کے چلوں گا حسین مسلمانوں کو سمجھانا شاید مشکل ہے مگر ہندوستانیوں کو سمجھانا مشکل نہیں ہے اللہ کی قسم ایک انسانوں میں مسلمانوں میں شہداء میں اماموں میں پوری دنیا میں مخلوقات میں حسین ایک منفرد نام ہے حسین ایک بس یہ سکون آپ کا چاہیے حسین ایک ایسی ذات ہے جس کے قریب قریب جاؤ تو کھو جاؤ اسلام میں کھونا حرام ہے پانا واجب ہے پتہ نہیں میں آپ کو سمجھا پا رہا ہوں کہ نہیں سمجھا پا رہا ہوں خود کی تلاش کرو خود کو جانو خود کو ڈھونڈو خود کو سمجھو جس نے اپنے نفس کو سمجھ لیا اس نے خدا کو سمجھ لیا سمجھ رہے ہیں نا خود تلاش تلاش کھونا منع ہے
मगर हुसैन में खो जाओ तो जायज है। पता नहीं मैं आपको समझा पा रहा हूँ कि नहीं। देखिए ये हुसैन डे के नाम से आप मना रहे हैं, तो मैं दो चार जुमले कह दूं मौला की शान में और फिर मौजू पे आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। मिट्टी नहीं खा सकते भाई, मिट्टी नहीं खा सकते आप मिट्टी खाना चाहें तो मिट्टी नहीं खा सकते, मगर ये हुसैन है कि हुसैन की कब्र की मिट्टी खाओ तो शरीयत खामोश हो जाती है। आपने इंग्लिश का जुमला इस्तेमाल करूंगा, आपने एंजॉय नहीं किया इस जुमले को, महसूस नहीं किया। हुसैन से वाबस्ता मिट्टी खाओ तो शरीयत खामोश हो जाती है, क्योंकि उसे पता है कि वो गूंगी होती अगर हुसैन ने जबान ना देता। देखें मैं शायद रो दूं जब मैं इमाम हुसैन के लिए बोलता हूं तो अजीब सी कैफियत होती है, पूरी दुनियाए इस्मत ने, पूरी दुनियाए इस्मत ने करबला का तवाफ किया, करबला ने हुसैन का तवाफ किया, पूरी दुनियाए इस्मत जब करबला में आई तो करबला में रोई, हुसैन जब करबला में आए तो करबला रोई। भाई एक एक जुमले समझते चले जाओ ताकि महसूस कर सको इंसान की जान, ये जुमला महफूज रखना अल्लाह की कसम, अब जो बोलने जा रहा हूं उलमा की मौजूदगी में बोला, इंसान की जान इतनी अहमियत रखती है कि अल्लाह की शरीयतों के कानून बदल जाते हैं। अब ये शरीयतों का जुमला इसलिए कहा कि आप सारे शरीयतों को स्टडी कर जाइए तो आपको मिलेगा कि जान का मामला है। अच्छा जान तो छोड़िए, सेहत का मामला है तो भी कानून बदल जाता है। सेहत भी छोड़िए भाई, नुकसान का डर है, जरर है तो भी कानून बदल जाता है। कहीं आपको इजाजत नहीं मिल सकती कि आप खुद को नुकसान पहुंचाएं, मिल ही नहीं सकती जब कानून बदल जा रहा है। आपको पता चल जाए कि कहीं सफर करने में जान चली जाए तो बताइए सफर करना क्या है। आप बताइए हिफाजत जान क्या है, वाजिब है ना हिफाजत जान। फिर मैं उस वाक़े की तरफ पलटता हूं आपको लेकर जहां इमाम मासूम से साहिल कहता है मौला मौला की ज़ियारत करने जाना है। किसकी ज़ियारत करने? अब अब्दुल्लाह हुसैन, ठीक है, ज़ियारत करने जाना। अरे जुमला ठहर के कहना चाह रहा हूं, जब हुसैन का नाम लिया करो ना और जब हुसैन की बात किया करो तो खुद को फर्श अज़ा पर नहीं अर्श अज़ा पर महसूस किया करो। अर्श अज़ा नहीं है ये अर्श अज़ा है। बड़ी बुलंदी पे हो महसूस ही नहीं कर सकते, समझ ही नहीं सकते मैं किस हुसैन की बात कर रहा हूं और आप किस हुसैन को सुन रहे हैं। दो ही नारे हैं दुनिया में, बड़े आराम से कहूंगा मगर मुझे पता है आप बड़े जोश से सुनेंगे। दो ही नारे हैं दुनिया में, एक उर्दू में लगाया जाता है और एक अरबी में लगाया जाता है, एक बाप का नारा है और एक बेटे का नारा है। एक में हैदरी लगाया जाता है या अली जवाब होता है, एक में लब्बैक या हुसैन लगाया जाता है और लब्बैक या हुसैन जवाब होता है, मगर दोनों में एक फर्क है। बाप का नारा लगाया जाता है तो कौमें घबराती हैं, बेटे का नारा लगाया जाता है तो हुकूमतें घबराती हैं। Yeah, I'll say.
एक बार बावाज़े बुलंद दुरूद पढ़ें। मौला ज़ियारत करने जाना है। हाँ तो जाओ, जाते क्यों नहीं हो? क्या मौला हाथ कटवाना पड़ रहा है? मैंने एक ऐसी चीज आपके सामने पढ़ी है और ऐसा इशारा आपके सामने किया है जिससे आप महसूस कर सकते हैं कि इस्मतों की दुनिया में हुसैन की शान क्या है। तो मौला फरमाते हैं कि हाँ, दो और जाओ। मौला दाहिना हाथ भी देना पड़ रहा है। हाँ तो दो और जाओ। मौला पांव कटवाने पड़ रहे हैं। हाँ तो दो और जाओ। सल्लल्लाहु अलैहि या बात, मेरे पास ताकत नहीं है जो मैं इस मौजू पर और आगे आपको लेके चल सकूं, मगर मैं दो चार जुमले और फिर मैं अपने मौजू पे आ जाऊंगा जो मैंने अभी शुरू भी नहीं किया है आपके साथ। महसूस कर रहे हैं आप? महसूस कर रहे हैं भाई, इमाम मौजूद है, इमाम कह रहा है। ये उस शान वाला हुसैन है, उस शान वाला। अब एक जुमला मैं आपसे कहने जा रहा हूं और यहीं से मैं आपको तैयार भी करना चाह रहा हूं और आपका इम्तिहान भी, आपकी समातों का, आप मेरे जवानों, मेरे बच्चों। दुनिया में अल्लाह ने बड़ी खूबसूरत दो चीज बनाई है, एक का नाम है मारिफत और दूसरे का नाम है मोहब्बत। ठीक है, बड़ी खूबसूरत चीज है ये दोनों। मारिफत, तशरीह रखें, मारिफत और मोहब्बत जहन में रहेगा ना, मारिफत और मोहब्बत बड़ी खूबसूरत चीज है। मगर एक प्रॉब्लम ये है कि जनरली ये जो मोहब्बत नाम की चीज है, जनरली ये बिना मारिफत के हो जाती है। जनरली क्या होता है कि ये जो मोहब्बत है बिना मारिफत की हो जाती है, इसलिए नतीजा जुदाई होता है। पता नहीं हम, मैं आपको समझा पा रहा हूं कि नहीं समझा पा रहा, बस गौर कीजिएगा। अल्लाह ने बहुत दो बड़ी खूबसूरत चीज बनाई है जो मुफ्त में आदमी को दी है। जैसे आप कोई सैमसंग का मोबाइल लें या आईफोन लें या कोई गैजेट लें या कोई कंप्यूटर का आर्टिकल लें तो उसमें इनबिल्ट कुछ चीज आती है, इनबिल्ट फैसिलिटी आती है, इनबिल्ट सर्विसेज आती है। ठीक है ना, इसी तरह इंसान के अंदर इनबिल्ट कुछ चीजें अल्लाह ने दे दी हैं, उसका चार्ज नहीं लिया। पता नहीं आप महसूस कर पा रहे हैं, नहीं कर, चार्ज नहीं लिया इंसान से कि भाई इसका चार्ज तुम्हें देना पड़ेगा। एक का नाम है मारिफत तो दूसरे का नाम है मोहब्बत। अब प्रॉब्लम क्या है कि जनरली जो लोग मोहब्बत में जाते हैं वो बिना मारिफत के जाते हैं, इसलिए नतीजा जुदाई। अब वो जुदाई, मिलके जुदाई, बिना मिले जुदाई, रिश्ते के बाद जुदाई, बिना रिश्ते की जुदाई, वो सब आप सोचते चले जाइए, नतीजा आपको वही मिलेगा जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। मारिफत नहीं है, मोहब्बत हो गई तो अब नतीजा जुदाई होगा। मगर अगर पहले मारिफत आ जाए तो अंधेरे में भी अगर किसी मासूम का दामन हाथ में आया है तो कयामत की सुबह तक नहीं छूटेगा। पता नहीं, मैंने एक बहुत बड़ा जुमला आपके सामने, बहुत बड़ा जुमला। मुझे बताओ क्या तुम्हारा और हुसैन का साथ छूटेगा? बताओ मुझे, नहीं छूटेगा ना। क्या तुम्हारा और रसूल का साथ छूटेगा? नहीं छूटेगा ना। अच्छा, उन्होंने भी तो यही कहा है ना कि अगर तुमने ये माना तो फिर हौज़े कौसर तक तुम्हारा और हमारा साथ नहीं छूटने वाला है, हम मिलने वाले हैं। मिलने वाले हैं मतलब साथ नहीं छूटने वाला है, कम्युनिकेशन खत्म होने वाला नहीं है, रिलेशन खत्म होने वाला नहीं है, रिश्ता बरकरार रहने वाला। बात समझ रहे ना, थोड़ी सी गहरी बात है, इसे मैं लेके आ जाऊंगा वकालत से खिताबत तक। पूरी तवज्जो चाह रहा हूं, जहन में रखिएगा। आप हुसैन के चाहने वाले, इमाम हसन के चाहने वाले, पंजतन के चाहने वाले, बताइए साथ छूटता है? नहीं छूटता ना। तो मोहब्बत है तो फिर जुदाई क्यों नहीं? क्योंकि वहां मारिफत नहीं है, और यहां कम से कम तो इतनी मारिफत है कि हम खाक कहां, वो नूर कहां। हाय हाय हाय, पता नहीं मैं आपको समझा पाऊं। इतना
इतना तो पहले से अंडरस्टैंडिंग है कि हमारी हैसियत नहीं कि हम उनका नाम ले सकें, क्योंकि हम उसी वक्त उनके नाम लेने के लिए एलिजिबल होंगे जब कौसर से वजू कर लें। पर ये करीम है जो हमें कसीदा लिखने देते हैं, ये करीम है जो ये हमें कसीदा पढ़ने देते हैं, वरना हमारे हलकूम कहाँ, इनके नाम कहाँ, हमारी जबान कहाँ, इनका जिक्र कहाँ, हम कहाँ, ये कहाँ, हमारी खाक का पता नहीं कौन सी खाक है, इनका नूर खुदा का नूर है। दुरूद पढ़े मोहम्मद वा। सलामत रहिए। बात मेरे जवानों समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है आपको? मौजू समझ में आ रहा है? अभी आगे बढ़ के मैं मौजू शुरू करूंगा। अभी तो जस्ट चुके नाम आपने इस तरह प्रोग्राम का रखा है हुसैन डे के, मेरे पे मुझ पे वाजिब है कि मैं इमाम हुसैन की जात पे कुछ बोल के आगे बढ़ूं, वरना बिल्कुल सही नहीं होगा। और आप जानते हैं कि आजकल मजलिसों में मजलिसें जो हैं वो सिमट के क्लिपिंग तक आ गई हैं, तो जाहिर सी बात है वो मजलिसों में वो रिकॉर्ड किया जाता है, फिर उसकी क्लिप बनाई जाती है और फिर उसे लोगों तक पहुंचाया जाता है। तो ये गलत हो जाएगा कि मैं किसी मौजू पर पढ़ूँ और इमाम के बारे में गुफ्तगू ना करूँ, क्योंकि लोग पोस्टर देखेंगे और मजलिस देखेंगे, तो तालमेल जो है वो होना चाहिए गुफ्तगू का। आपका यही सुकून और यही सुकून चाहिए कि मुझे महसूस हो कि आप मुझे बहुत नज़दीक से सुन रहे हैं। देखिए, बात में दम हो तो चिल्लाने की ज़रूरत नहीं होती। वो बातें जो कान तक जाती हैं वो कान ही तक रह जाती हैं, मगर जो दिल तक जाती हैं वो ईमान तक चली जाती। अब अगर मेरे साथ हो तो महसूस करो, मारिफत के बिना मोहब्बत हो गई तो जुदाई है। मारिफत पहले हुई, मोहब्बत बाद में हुई, तो फिर जुदाई नहीं है। फिर एक हाथ में कुरान होता है और एक हाथ में, क्योंकि मारिफत हो गई ना, अब ये दोनों हाथ से ये दो चीजें छूट ही नहीं सकती, छूट ही नहीं सकती, जब तक के वो शख्स रसूल से औज़े कौसर पर ना मिले। ये मैं नहीं कह रहा भाई, ये खुद रसूल कह रहे हैं, ठीक है ना, ये खुद रसूल का दिया हुआ फॉर्मूला है, ये फेल नहीं हो सकता। ये किसी भी जमाने में ये फॉर्मूला फेल नहीं हो सकता। अगर किसी एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में अहले बैत है तो फिर वो वहां तक जाएगा। अब समझिएगा बात को। अब ये जो मोहब्बत है, इसका जब से ये है ना, जब से ये है तब से ये अक्ल को कुछ नहीं मानती। मतलब ये जब से है, जब से क्रिएट हुई है, ये अक्ल को कुछ मानते ही नहीं। और ये जो अक्ल है, ये जब से है मोहब्बत को कुछ नहीं मानती। थोड़ा महसूस कीजिएगा, है ना, और इसे अपने कानों से नहीं, अपने वजूद में उतारने की कोशिश कीजिएगा। ये जो मोहब्बत है ना, ये जो इश्क है, ये अक्ल को कुछ नहीं समझता। और ये जो अक्ल है, ये इश्क को गिनती नहीं, काउंट ही नहीं करती। बल्कि अब जुमले थोड़ा सा आम कर दूं, ये जो आकिल है वो आशिक को बेवकूफ समझता है, और ये जो आशिक है वो आकिल को बेवकूफ समझता है। वो कहता भाई किस चक्कर में पड़े हो। देखिए आम जुमला आपको, ताकि आप बहुत नजदीक से महसूस कर सके। आशिक आकिल से कहता भाई तुम किस चक्कर में पड़े हो, और यही जुमला बदल के आकिल आशिक से कहता है कि तुम किस चक्कर में पड़े हो। महसूस कर रहे हैं आप, जब से ये दोनों वजूद में आए हैं तब से इन्होंने एक दूसरे के साथ हाथ नहीं मिलाया। ना इश्क अकल को कबूल करती है, ना अकल इश्क को। अकल अपनी जबान बोलती है, इश्क अपनी जबान बोलता है। अकल प्रोसेस को फॉलो करती है, इश्क प्रोसेस को हटा देता है। पता नहीं आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं।
अकल देखती है कि पर्दा है तो ठहर जाती है, क्योंकि उसे पता है ये हिजाब है, इसके पार नहीं जा सकते। इश्क कहता है कमाल ये है कि मैं पर्दे के इस पार रहूं मगर मेरी आवाज पर्दे के उस पार से आनी चाहिए। आए आए, पता नहीं है, मुझे नहीं मैं नहीं समझ पा रहा हूं कि मैं आपको समझा पा रहा हूं कि नहीं समझा पा रहा, मगर एक कोशिश कर रहा हूं, मेरे साथ रहना। जब से ये दोनों वजूद में आए हैं, दोनों ने अलग अलग अपने वजूद को मनवाया और अलग अलग वजूद में मस्कन पजीर रहे, साकिन रहे। ये कभी इश्क बन के किसी के जिस्म में रहे और कभी अक्ल बन के किसी के जिस्म में, जमा नहीं हुए मगर इस पूरी कायनात में एक जात है हुसैन, जिसमें इश्क इंतहा पे पहुंच के अपनी इंतहा पे था, अक्ल अपनी इंतहा पे पहुंच के अपनी इंतहा पे थी। ये जो कत्ल हो रहा था ये अक्ल ही अक्ल था, ये जो नौ के नेजा पे सवार है ये इश्क ही इश्क है। मैंने पढ़ दिया आपके सामने, मैंने इस एक जुमले में पूरी मजलिस पढ़ी आपके सामने। ये जो कत्ल हो रहा है ये अक्ल ही अक्ल है, और ये जो नौ के नेजा पर सवार हो के कुरान पढ़ रहा है ये इश्क ही इश्क है, ये इश्क ही इश्क है। अब मुझसे कहते हो मैं बदल डालूं, मुझसे कहते हो मैं बदल डालूं, भाई कैसे बदल डालूं, कोई दूसरा हुसैन लाओ तो बदल मुझसे कहते हो मेरी खातिर बदल डाल, मुझसे कहते हो इत्तेहाद की खातिर बदल डाल, मुझसे कहते हो फलाने के लिए बदल डाल, फलाने के लिए बदल डाल, भाई कोई हुसैन ला तो बदल डाल, कोई हसन ला तो बदल डाल, कोई फातिमा ला तो बदल डाल, कोई अली ला, कोई ला तो बदल डाल। तेरे पास नहीं है कुछ तो तू मान, के याद रख के तेरे मानने ना मानने से इनकी जात पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मगर अगर तू मानेगा तो आंखों वाला कहा जाएगा, तू मानेगा तो अक्ल वाला कहा जाएगा, तू मानेगा तो जिस्मों वाला कहा जाएगा, और एक जुमला कहने जा रहा हूं, अगर तू मानेगा तो तहारत वाला कहा। देखो तुम्हारा जाहिर तो ये है, तुम्हारा जाहिर तो ये है कि तुम्हारे नंबर्स इतने हैं, जुमला सुनना मेरा, तुम्हारा बातिन ये है कि तुम में से कोई नजिस नहीं है। मैंने बहुत जुमला बड़ा जुमला कहा क्योंकि इस बारगाह में नजिस आ ही नहीं सकता, इस बारगाह में नजिस आ ही नहीं सकता। कितना वक्त हो गया है भैया, गुजर आधा घंटा हो गया, अब मैं क्या मौजू शुरू करूं और क्या पढ़ूं? दुरूद पढ़े मोहम्मद। मैं लखनऊ पढ़ के आ रहा हूँ आपकी खिदमत में, और अभी वापस मुझे उन्नाव पढ़ना है और फिर वहां से सीधे मुझे मुजफ्फरपुर पढ़ना है। मैं एक छोटा सा मौजू, मुझसे कहते हो बदल डाल, हम तुमसे कहते हैं चलो एक काम करते हैं, हमारी तराजू में हम तुम्हें नहीं तोलेंगे क्योंकि तुम शर्मिंदा हो जाओगे, चलो अपनी तराजू में हमें तोल लो। आपने गौर ही नहीं किया मैं क्या पढ़ रहा हूं आपके सामने, चलो हम अपनी तराजू में तुम्हें नहीं तोलते, चूंकि जिन तराजू में आंसू तुलते हों उन तराजुओं में जालिमों की तलवारें नहीं तोली जाती।
याद रखिए और जहन में रखिए, आप जिस घर में हैं ना, आप जिस जगह पर हैं, जिस मकाम पे हैं, ये मकाम बहुत बुलंद है। चलिए एक छोटा सा सफर आपके साथ चलते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि वो कहते हैं साहब हम तो मानते ही हैं आप जिनको मानते हैं, आप भी मान लीजिए हम जिन्हें मानते हैं। एक बात बताइए, कोई मुझे अपना कुर्ता दे पहनने के लिए फौरन, तो मैं दोनों हरकत नहीं करूंगा, ना अपना उतारूंगा किसी के लिए, ना किसी का पहनूंगा। मैं उन सब के लिए जो मुझसे ख्वाहिश रखते हैं, मैं उन सब के लिए जो मुझसे ख्वाहिश रखते हैं कि मैं उन्हें भी मानूं जिन्हें वो मानते हैं, उन्हें एक मिसाल देना चाहता हूं, और मिसाल में ही शायद मजलिस मुकम्मल हो जाएगी, और एक दो जुमले और रब्ते मसाइब। आपने नेता लोगों को देखा होगा, रेवोल्यूशनरी लीडर्स को देखा होगा, जो बड़े बड़े मैदानों में 1.25 लाख 2 लाख की रैलियां करते हैं, जरूर देखा होगा, ठीक है ना। सुबह से लोग जमा हो जाते हैं, दोपहर को बड़े लीडर आते हैं, ठीक है ना। कबला पूरी तवज्जो, वो जो जो लीडर आता है उसके बाद प्रोग्राम खत्म होता है, जवानों पूरी तवज्जो, मेरे बच्चों पूरी तवज्जो, जब प्रोग्राम खत्म हो जाता है तो तुमने टीवी पे देखा होगा कि फिर लीडर धीरे से अपनी सीढ़ियों से उतरता हुआ अपनी गाड़ी में बैठता है और अपने घर की तरफ चला जाता है। तो अब सारे लोग अलग अलग जाते हैं, जो भीड़ के लोग हैं कुछ बस अड्डे जाते हैं, कुछ रेलवे जाते हैं, कुछ एयरपोर्ट जाते हैं, कुछ अपने रिश्तेदार के घर उसी शहर जाते हैं, ठीक है ना। मैं पूरी सीनरी आपके सामने रख रहा हूं, आप गौर करना मैं आपको कहां लेके जाना चाहता हूं। और एक हदिया, छोटा सा हदिया होगा, मगर नस्लों के लिए महफूज रखोगे तो ऐसा जवाब होगा जिसको कोई मना नहीं कर सकता। तो फिर क्या होता है, सब अपनी अपनी तरफ जाते हैं, फिर जो रहबर होता है, जो लीडर होता है, उसकी गाड़ी चलती है, उसकी गाड़ी में बहुत कम लोग होते हैं, और फिर यूं होता है कि उसके पीछे 10-12 गाड़ियां चलती हैं, फिर अलग अलग लाल बत्ती पर वो गाड़ियां अपने अपने घरों की तरफ चली जाती हैं, फिर चंद बची हुई गाड़ियां उस रहबर के घर में जाती हैं, फिर उन गाड़ियों से कुछ लोग उतरते हैं, वो रहबर के पीछे पीछे चलते हैं, फिर वो लॉन क्रॉस करते हैं, फिर वो रिसेप्शन का एरिया क्रॉस करते हैं, फिर वो अंदर के रूम में जाते हैं जहां वो मेहमानों को रिसीव करता है, वहां तक तो एक छोटा सा मजमा उसके साथ रहेगा, फिर अचानक वो रहबर उस जगह से उठता है, लोगों की महफिलों से सबको खुदा हाफिज कह के वो अपने बेडरूम की तरफ जाता है, और फिर वो चादर ओढ़ता है और चादर ओढ़ के सो जाता है। मुझे बताओ, इन आने वाले सारे लोगों में से कौन है जो उस चादर के अंदर चला जाए? तो आप कहेंगे मौलाना ये उनका बहुत ही पर्सनल मामला है, चादर के अंदर वही जाएगा जिसे वो बुलाए, चादर के अंदर वही जाएगा जो उसका अपना हो, चादर के अंदर वही जाएगा जिसका हक हो। है बहुत बड़ा जुमला, मैंने बहुत बड़ा, सलामत रहो, सलामत रहो। तो तुमने हमसे कहा कि आप जिसे मानते हैं उसे हम भी मानते हैं, हम जिसे मानते हैं आप भी मान लो। हम उसके जवाब में ये कहते हैं, देखो कि क्या होता है दुनिया में कि जब किसी रहबर के पूरी पार्टी के अहदेदारान जमा होते हैं तो ये देखा गया है कि घर के ड्राइंग रूम में तो सारा मजमा होता है छटा हुआ मखसूस बहुत खास, मगर जब वो अपने बेडरूम में जाता है, जब वो बिस्तर पर लेट जाता है, जब वो चादर खींच लेता है, तो फिर उस चादर के नजदीक वही जाता है जिसका हक हो, वही जाता है जिसकी ताकत हो, वही जाता है जिसका पावर हो, वही जाता है जो उसका अपना हो, वही जाता है जो उसका खून हो, वही जाता है जिससे उसको खतरा ना हो। तो अब रामगढ़ के इस मिंबर से मैं तुम्हें यही कहना चाहता हूं कि चलो मैं तुम्हें दिखाता हूं, भीड़ से मेरा रसूल निकला, मस्जिद से मेरा रसूल निकला, मजमे से मेरा रसूल निकला, जंग से वापसी में मेरा रसूल आया, मुआहदे से मेरा रसूल आया, बाजार से मेरा रसूल आया, अपने घर में गया, घर के सोने वाले हिस्से में गया, वहां जाके एक चादर खींची, चादर खींच के मेरा रसूल सो गया, और फिर चादर खींच के जब रसूल सोया, भाई पूरी तवज्जो चाह रहा हूं, तो इस चादर में जाने वाले जो लोग हैं उनके नामों को जोर से बोलो ताकि दुनिया को पता चले कि उस चादर में गया कौन, उस चादर में गया कौन, उस चादर में गया कौन, ताकि हम हाथ जोड़ के दुनिया
जा सके। हम तुमसे कुछ और नहीं मानते भाई, जो अंदर है उन्हें अंदर मानो, जो बाहर है उन्हें बाहर मानो। हम कुछ और नहीं मांग रहे। सुनो, हमने बंगाल की अपने देश की सरहद पे जाके एक जुमला कहा, काफी मजमा था, बहुत भीड़ थी, बड़ा मजमा था। मैंने कहा भाई देखो ऐसा है, हम तो किरदार परस्त लोग हैं, हमें चेहरों के रंग से कोई लेना देना नहीं रहता। हम तो ये देखते नहीं कि कौन कितना बड़ा है, कितना मोटा है, कितना लंबा है, ये सब नहीं देखते हम। उसकी स्किन का कलर क्या, ये सब हम नहीं देखते। उसकी नेशनलिटी क्या, हम ये भी नहीं देखते। मिट्टी क्या, हम ये भी नहीं देखते। हम तो नियत देखते हैं भाई, हम तो किरदार देखते हैं। अब जुमला सुनना, बहुत अहम जुमला कहने जा रहा हूं, और तारीखी जुमला कहने जा रहा हूं, तारीखी जुमला कहने जा रहा हूं भाई। देखो, अगर अफ्रीका का बिलाल होगा तो भी हम मानते हैं, मेरे साथ रहना। अगर अफगानिस्तान का अबुल खालिद होगा, अगर जाने दो, अगर माइक नहीं काम कर रहा है तो मुझमें इतना गौर करना। अगर अफ्रीका का बिलाल होगा तो मानेंगे, अगर अफ्रीका का, मेरी आवाज आ रही है तुम तक, जुमला सुनना, अगर अफ्रीका का बिलाल होगा तो मानेंगे, अगर अरब का अबूजर होगा तो मानेंगे, अगर ईरान का सलमान होगा तो मानेंगे, अगर अफगान का अबू खालिद होगा तो मानेंगे, लेकिन अगर बाजू का अबू सुफियान होगा नहीं मानेंगे। सलामत रहो। हमें क्या लेना देना भाई, हम ये सब नहीं देखते कि नजदीक का है कि दूर का है, पास में रहता है कि दूर रहता है, इस मुल्क में रहता है कि उस मुल्क में रहता है, यहाँ रहता है कि वहां रहता है। अगर पड़ोस में नियत दिखाई देती है हम सलाम नहीं करते, और अगर दूर नियत दिखाई देती है तो हम दूर से बकसद नजदीक के सलाम करते हैं। मैंने फिर बहुत बड़ा जुमला कहा, हम सच के मानने वाले हैं भाई, हम सच के साथ रहने वाले हैं, और यही तो वजह है, यही तो वजह है। हम दुनिया को बताना चाहते हैं कि पहचान लो, मोहम्मद के बाद अली हैं, अली के बाद हसन हैं, हसन के बाद हुसैन हैं, हुसैन है, हुसैन है, हुसैन है, और बस ये जुमला हसन इमाम हसन के हवाले से, जो कि हुसैन का इमाम है, हवाले से कहना चाहता हूँ। मैंने एक मजलिस पढ़ी थी नियाबत पे, और उस मजलिस का एक जुमला है जो मैं यहाँ नकल करके रब्त मसायब की तरफ आना चाहूंगा, के वक्त ज्यादा हो चुका है, बस मेरे साथ रहना और गौर करना। जब रोम के बादशाह ने जब खत पढ़ा है शाम वाले का, समझ रहे हैं ना, जब मैं कह रहा हूं शाम वाले का जब खत पढ़ा है, और उसने पूछा है लोगों से कि ये बताओ इस वक्त इस्लाम का खलीफा कौन है, तो लोगों ने बताया कि ये चौथी खिलाफत का जमाना है, अली खलीफतुल मुस्लिमीन है। तो उसने कहा क्या कोई मिलेगा दरबार में ऐसा जो अली का भी चेहरा कागज पे बना के दिखा दे, और शाम वाले का भी चेहरा कागज पे बना के दिखा दे, और कागज पे तस्वीर बनाई गई। मैं बहुत जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ चूंकि मुझे जुमला मुकम्मल करना है आपके सामने, और तकरीर भी मुकम्मल करनी है, पूरी तवज्जो कोई मिल सकता है। तो आपको पता है कि दरबार में मुसव्विर भी होते हैं, तस्वीर बनाने वालों ने तस्वीर बनाई, उसने उठाया दो कागज का टुकड़ा, अपने उलमा से कहा तुमने जितनी किताबें पढ़ी हैं तो पढ़ी हैं, जो पढ़ सकते हो पढ़ लो, जो मंगा सकते हो मंगा लो, इन दोनों की तस्वीरों को देखो, इनके नैन नकुश देखो, इनके पेशानी को देखो, इनके बाल को देखो, इनके अबरू को देखो, इनके रुखसार को देखो, और देख के बताओ कि कुरान की आसमानी किताब
کتابوں کی آیات کے ذیل میں حق کہاں دکھائی دیتا ہے، حق کس کی طرف دکھائی دے رہا ہے؟ کسی ایک تصویر پر علماء نے لکھا کہ حق اس کے ساتھ ہے، اس نے تصویر دیکھی اور تصویر دیکھنے کے بعد لوگوں سے پوچھا یہ کس کی ہے، پتا چلا علی ابن ابی طالب کی ہے، کہا خط لکھو علی کو کہ وہ اپنا نمائندہ بھیجے، علی نے اپنے بیٹے کو نمائندہ بنا کے دربار میں بھیجا، ادھر معاویہ کے پاس بھی خط گیا، اس نے بھی اپنے بیٹے یزید کو نمائندہ بنا کے بھیجا، وہ بھی دربار میں آیا، جب وہ دربار میں آیا تو کرسیوں کے درمیان اپنے کاندھے کو جھکایا، آگے بڑھا، گھٹنے کے بل تک جھکا، آگے بڑھا، رکوع کے بل تک جھکا، آگے آتا رہا، بادشاہ نے آنے دیا، بازو کی کرسی جو دور پڑی تھی اس سے کہا بیٹھ جا، وہ بیٹھ گیا، اب آنے والا میرا امام آ رہا ہے۔ کیفیت یہ ہے کہ اس نے اپنے شانے جھکائے نہیں اٹھائے ہیں، اس نے گردن جھکائی نہیں اٹھایا ہے، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار احسان تیرا کہ تو نے ساری کائنات ہمارے لیے بنائی ہے اور ہمیں اپنے لیے بنایا ہے۔ جلالت کا یہ عالم ہے کہ حسن آگے بڑھتے رہے، بادشاہ اپنی جگہ سے اٹھا، سیڑھیوں سے اترا، حسن کے ہاتھ کو ہاتھ میں لیا اور دھیرے دھیرے اپنی مسند تک آیا، بازو میں امام حسن کو بٹھایا، پھر یزید سے سوال کیا کہ کیا تجھے معلوم ہے کہ میں تجھ سے کیا پوچھنا چاہتا ہوں؟ کہا نہیں معلوم ہے۔ صندوق منگوایا، تصویریں نکالی، کہا یہ تصویر تجھے معلوم ہے کس کی ہے؟ اس نے کہا مجھے نہیں معلوم۔ کیا تجھے معلوم ہے کہ تیرے باپ کو بھی معلوم ہوگا یہ کس کی تصویر ہے؟ کہا میرے باپ کو پتا ہوتا تو مجھے بھی پتا ہوتا، میں کہہ سکتا ہوں کہ میرے باپ کو نہیں معلوم یہ تصویریں کس کی ہیں۔ پلٹ کے بھائی پوری توجہ چاہ رہا ہوں، پلٹ کے امام حسن سے کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کو معلوم ہے، مگر میں نے اس سے اس لیے پوچھا کہ اگر نہ پوچھتا تو یہ بعد میں کہتا بھائی مجھے تو معلوم تھا، تو نے مجھ سے پوچھا نہیں ہے۔ امام خاموش بیٹھے ہیں، ایک تصویر نکالی، کیا بتائیے یہ کس کی ہے، دوسری نکالی، بتائیے یہ کس کی ہے، تیسری نکالی۔ امام کھڑے ہوئے، ابا سے تصویر کو پوچھ کے کہا یہ آدم کی تصویر ہے، یہ نوح کی تصویر ہے، یہ موسیٰ کی تصویر ہے، یہ ابراہیم کی تصویر ہے، یہ عیسیٰ کی تصویر ہے، تصویروں کا نام لیا۔ جلدی سے اس نے غلام سے کہا دوسرا صندوق لاؤ، صندوق لایا گیا، 313 تصویریں نکالی گئی، پوچھا گیا یہ کس کی تصویر ہے؟ میرا امام ایک ایک تصویر کو پوچھتا رہا اور بتاتا رہا، یہ شیش کی ہے، یہ انوش کی ہے، یہ کائنان کی ہے، یہ محلائل کی ہے، یہ الیارس کی ہے، یہ اخنو کی ہے، یہ ملک کی ہے، یہ نوح کی ہے، یہ سام کی، یہ ارفیشت کی، یہ شالق کی، یہ عابر کی، یہ ارغو کی، شروخ کی، ناخور کی، ابراہیم کی، اسماعیل کی، اوہ کی، اور کی، مات کی، نظار کی، الہمیسا کی، الیسا کی، قیدار کی، بنت کی، سلیمان کی، یحییٰ کی، زکریہ کی، موسیٰ کی، عیسیٰ کی۔ اور بادشاہ سن، میں تجھے صرف نام نہیں بتاؤں گا، یہ بھی بتاؤں گا اس میں صفت اللہ کون ہے، نجی اللہ کون ہے، خلیل اللہ کون ہے، ذبیح اللہ کون ہے، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کا زمانہ کیا تھا، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کو معجزہ کیا دیا گیا، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کے ساتھی کتنے تھے، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کے دشمن کتنے تھے، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کا علاقہ کون سا تھا، میں تجھے یہ بھی بتاؤں گا ان کی زبان کیا تھی۔ بادشاہ نے درباریوں کی طرف پلٹ کے کہا دیکھو تو صحیح، جب بیٹا ایسا ہے تو باپ ایسا، درود پڑے محمد والے، محمد والے، محمد۔ بس میرے دوست، میں آپ کو لے آیا اس منزل پر کہ انہیں میدان میں دیکھ لو تو ان کا کوئی ثانی نہیں، انہیں مسلح پہ دیکھ لو تو ان کا کوئی ثانی نہیں، انہیں گفتگو میں دیکھ لو تو ان کا کوئی ثانی نہیں، انہیں تلاوت میں دیکھ لو تو ان کا کوئی ثانی نہیں۔ جب یہ قرآن پڑھتے ہیں تو ایسا نہیں لگتا کہ یہ صرف قرآن پڑھ رہے ہیں، ایسا لگتا ہے قرآن ان کی تلاوت کر رہا ہے۔ بڑی ذات ہے، یہ احسان ہے اس بی بی فاطمہ کے بچوں کا، یہ احسان ہے اس بی بی فاطمہ کے گھرانے کا کہ ہمیں قبول کر لیا۔ ہم کہاں، وہ کہاں، اور میں جب بات کرتا ہوں تو خود کو اور آپ کو ان کا فین مانتا ہوں، شیعہ نہیں، فین ہیں ہم لوگ، فالوور ہیں ہم لوگ، ہم ان کے چاہنے والے ہیں۔ ان کے شیعہ تو بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں، ہم میں کہاں
वो कुव्वत और ताकत सिवाय इसके कि वो चाहें तो हम उनके शिया बन जाएं। हम तो दुआ में हैं, आलमे दुआ में हैं, हम दुआ कर रहे हैं कि परवरदिगारा हमें शिया जीने और शिया मरने की तौफीक अता फरमा। हम दुआ की हालत में हैं, उसकी अता हो जाए और हम हो जाएं एक अलग बात है, है नहीं, है नहीं। इस जमाने का जो सबसे छोटा, इस शियत की फहरिस्त का जो सबसे छोटा नाम है वो दुनिया का सबसे बड़ा नाम है, जिसे दुनिया खुमैनी के नाम से जानती है। इस जमाने, ये जो सिस्तानी है, ये इस दौर की, इस जमाने शिया है। हम कौन है? हम फॉलोवर हैं, हम चाहने वाले हैं। हम खुशी की बात सुनते हैं तो खुश हो जाते हैं, हम गम की बात सुनते हैं तो रोने लगते हैं। हम जब सुनते हैं कि उनके 6 महीने के बच्चे को प्यासा मारा गया तो हम रोने लगते हैं। हम जब सुनते हैं कि उनके 18 बरस के अली अकबर के सीने पर बर्छी मारी गई तो हम रोने लगते। अब जब मैंने पूरी मजलिस इमाम हुसैन पर पढ़ दी आपके सामने, तो फिर उस शहीद का तज़किरा करना चाहूंगा जिसने करबला में सबसे ज्यादा हुसैन को सैयद सज्जाद से किसी ने मदीने में सवाल किया, मौला ये बता तेरे बाबा को सबसे ज्यादा किसने पुकारा? कहा मेरे भाई कासिम। जज़ाकुम अल्लाह। बस 2 सवाल सैयद सज्जाद से किए गए, इन्हीं 2 सवालों के जवाब में पूरा मसायब हो जाएगा। साहिल सवाल करता है, मौला ये बता तेरे बाबा के लिए सख्तरीन मंजिल कौन सी थी? सख्तरीन मंजिल तेरे बाबा के लिए कौन सी थी? वो ये सोच रहा था कि मौला फरमाएंगे अब्बास के बाजू उठाना, अली अकबर के सीने से बच्ची का फल निकालना, कासिम के लाशों के टुकड़े उठाना। मगर हुसैन के बेटे अली इब्न हुसैन ने रो कर कहा कि मेरे बाबा के लिए सख्तरीन मंजिल थी अली असगर को गोद में लेके खड़ा। जज़ाकुम अल्लाह, खुदा तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा। साहिल सवाल करता है, मौला वो कैसे? फरमाया अब्बास के बाजू जरूर कटे मगर हुसैन ने कटते नहीं देखा, अकबर के सीने पे बर्छी जरूर लगी लेकिन हुसैन ने लगते नहीं देखा। अली असगर करबला का वाहिद शहीद है, हुसैन ने तीर चलते भी देखा, तीर लगते भी देखा। ए मेरे मौला, सख्तरीन मंजिल हुसैन के लिए क्या थी? फरमाया अली असगर को गोद में लेके खड़ा होना। साहिल सवाल करता है, मौला वो कैसे? फरमाया शरीयत का उसूल है, जब कोई आखिरी हिचकी ले उसे 2 घूंट पानी जरूर दे। करबला में जब जब करबला में जब जब शोदा ने आखिरी हिचकी ली, मेरे बाबा ने गर्दन मोड़ ली क्योंकि मेरे बाबा के पास पिलाने के लिए पानी ना था। मगर जैसे ही मेरे अली असगर ने आखिरी हिचकी लेना चाहिए, मेरे बाबा ने गर्दन मोड़ना चाहिए। मेरे भाई ने हाथों को उठा के कहा, बाबा गर्दन न मोड़ और बाबा मेरा सलाम ले ले। बाबा अम्मा से कहना मैंने हंस के तीर खाया है। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। देखो जब दुनिया से कोई जाता है तो 3 किस्म के रोने वाले होते हैं। एक गली वाला रोता है, एक पड़ोस वाला रोता है और एक घर वाला रोता है। एक आलिम अहले सुन्नत से किसी ने सवाल किया, मौलाना ये बताइए मातम कौन करता है? उस आलिम ने फौरन जवाब दिया, ये बता तूने कभी मैयत देखी है? वो कहता मैंने मैयत देखी है। ये बता कभी तूने मैयत को घर के अंदर देखा है? वो कहता हाँ मैंने मैयत को घर के अंदर देखा है। उस आलिम ने सवाल किया, तूने नहीं देखा कि माएं सबसे पहले मातम करती है? हाय रे मेरा बेटा,
کہ خون کے رشتے پہلے ماتم کرتے ہیں پھر نہ پوچھ حسین کا ماتم کون کرتا ہے جو حسین کے نزدیک سب سے زیادہ خود کو پاتا ہے وہ حسین کا ماتم کرتا ہے جزاکم اللہ خدا تمہیں کوئی غم نہ دے خدا تمہاری زندگی میں وہ دن نہ لائے جب تم حسین پر گلی والوں کی طرح رو خدا تمہاری زندگی میں وہ دن نہ لائے جب تم حسین پر پڑوس والوں کی طرح رو جزاکم اللہ جزاکم اللہ خدا تمہاری زندگی میں وہ دن نہ لائے جب تم حسین پر غیروں کی طرح رو جب بھی حسین کا مصائب پڑھا جائے ایسے رویا کرو جیسے امام چاہتا ہے وہ ماں جس کا ایک ہی جوان بیٹا ہو وہ اس کے سامنے دنیا سے چلا جائے سائل کہتا مولا کیسے روئے فرمایا آنسو کا وہ قطرہ جو آنکھوں میں رہ جائے مومن کا جو آنکھوں سے باہر آئے صالحین کا جو داڑھی کے بال تک آئے انبیاء کا جو سینے تک آئے ہم اماموں کا سائل کہتا مولا جس میں آواز بلند ہو جائے سجاد رو کے فرماتے میری دادی فاطمہ زہرا کا اس لیے جب بھی رویا کرو باواز بلند رویا کرو یہ نہ دیکھا کرو تمہیں کون دیکھ رہا ہے جزاکم اللہ جزاکم اللہ جیسا کہ مجھے ابھی بھائی نے بتایا کہ پرچم حضرت عباس کا تذکرہ کر دے ہاں میں تذکرہ کرتا ہوں اس لیے کہ میں نے آپ سے کہا میں اس کا مصائب پڑھنا چاہتا ہوں جس نے کربلا میں سب سے زیادہ حسین کو پکارا سجاد سے بڑے کم جملوں میں سجاد سے سائل سوال کرتا مولا یہ بتا تیرے بابا کو سب سے زیادہ کس نے پکارا روگے فرمایا میرے بھائی قاسم نے مولا وہ کیسے فرمایا کربلا کا اکلوتا شہید ہے جس کے پاؤں رکاب میں پھنس چکے تھے جیسے جیسے گھوڑا دوڑتا تھا قاسم کے زبان پہ بس میرے بابا کا نام تھا پھر کچھ یوں ہوا کہ 800 گھوڑے ادھر سے ادھر ہو گئے اور پھر کچھ یوں ہوا کہ دکھنے والا قاسم دکھائی نہیں دیا جزاکم اللہ جزاکم اللہ خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے وہ لو حسین اپنے اس شہید کو لینے کے لیے پہنچے جو کربلا میں ایک جگہ دکھائی نہیں دے رہا حسین نے پکارا حسین نے پکارا ہوا کے دوش پہ قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے ایک جگہ جمع ہوئے اپنی ابا رکھی لاشوں کے ٹکڑوں کو سجایا حسین نے امامہ اتارا آسمان دیکھ کے کہا واہ غربتا میرے اللہ میں غریب ہو گیا یہ قاسم تھے جس کی گٹھلی اٹھائی خیمے میں لے کے آئے اس خیمے میں جہاں لاشوں کو سجایا جاتا قاسم کے لاشوں کے ٹکڑوں کو سجایا ایک جملہ میں نے کسی ایرانی خطیب سے پرسوں پہلے سنا تھا وہ فرمایا کرتے تھے کہ مادر قاسم ان ٹکڑوں میں کچھ ڈھونڈ رہی تھی کہ زینب نے سوال کیا بھابی کیا تلاش کر رہی ہو فرمانے لگی ذرا میرے مولا کو بلا کے پوچھو تو صحیح کہ اس گٹری میں میرے قاسم کے رخسار دکھائی نہیں دے رہے ارے تاکہ ایک ماں بچے کو چوم کے کہے میرے لال تو نے مجھے سرخرو کیا جزاکم اللہ جزاکم اللہ آخری جملہ مصائب کو اور مجلس تمام ہے چلو میں تمہیں اس 4 سال کی سیدانی کے قریب لے کے چلتا ہوں جو بچوں کی بھیڑ سے نکل کے اپنے بابا کے پاس آ کے کہتی ہے بابا ایک سوال کرنا چاہتی ہوں بابا اس سوال کا جواب ضرور دینا کیونکہ میں اپنے امام سے وہ سوال پوچھ رہی ہوں میرے لال پوچھ تو صحیح بابا میرا چچا گیا ہے واپس آئے گا کہ نہیں آئے گا کیونکہ اس وقت تک سکینہ کو پرچم دکھائی دے رہا تھا مگر کچھ دیر کے بعد جب پرچم دکھائی نہیں دیا دھیرے سے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھایا اٹھا کے فرمانے لگے لال دے
सकीना ने क्या देखा मुझे नहीं पता, पर मैं आपको उस कैफियत से आगाह करना चाहता हूँ, शायद मेरे अल्फाज समझ पाओ तो मसाइब मुकम्मल हो जाएगा। देखो अब्बास उस वक्त तक बढ़ते रहे जब तक मशकीजे में पानी सलामत था, लेकिन जब मशकीजा छिद गया बड़ी हसरत और याद से वफा के खुदा ने खैमे की तरफ और बड़ी याद और हसरत से अपने घोड़े को खैमे की तरफ से अफराद की तरफ मोड़ा, मुड़ते हुए अब्बास की आंखों के सामने सकीना थी। जाते हुए अब्बास को सकीना देख कर अपने बाबा से कहती है, बाबा मेरे सर पे हाथ रख के कसम खा मेरा चचा वापस आएगा कि नहीं। हुसैन ने अपनी बेटी को जमीन पर रखा, खाक उठा के सर पे रखी, मेरी लाडली अलम आएगा मगर अलमदार नहीं। हाय रे करबला, हाय आशूरा। سيعلم الذين ظلموا أي من الذين يقولون إن لله وإنا إليه راجعون. اللهم ارزقنا إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وولدا صالحا وعملا متقبلا وتوبة نصوحا. صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. غریبوں کو تونگر بنا، بیمار بیمار کر بلا سید سجاد کے شفائے کلی عطا فرما، مرومین و مرومات کی مغفرت فرما، حضرت وجد کے ظہور میں تاجیر فرما، سب کو ان کی محسرت میں شمار فرما، گناہوں کو معاف فرما، دعاوں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. احق محمد علی طیبین الطاہرین بفضلک ورحمتک یا ارحم الراحمین. بسط خلوص بسط احترام. ایک مرتبہ سورہ نہ، تین مرتبہ سورہ مبارک اخلاص پڑھ کے مرحوم اور جملہ مرحومین کو ممنون ہوں. بالخصوص ڈاکٹر عبداللہ مظفر صاحب کے والدین کے لیے بہت بہت صاف.